Viewers, today I am going to tell you how to make a professional Gmail for business. While a business Gmail account is created by Gmail for business, which uses your own business domain name and can be created when you have a domain. आप business Gmail तभी बना सकते हैं जब आपके पास कोई website हो और उसमें domain हो, domain name हो. Domain name means आपके पास वो space जहाँ पर आप अपनी website को अपलोड करते हैं, पर उसके पहले आपको पता होना चाहिए ईमेल और जीमेल में क्या फर्क होता है. ईमेल आपका याहू, आई क्लाउड, जीमेल सब बनाते हैं. जीमेल इज द मोस्ट वाइडली नोन एज ट्रस्टेड ईमेल सर्विस प्रोवाइडर, जो कि जीमेल जो होता है वो ईमेल सर्विस को प्रोवाइड करता है. जबकि ईमेल इज इम्पॉर्टेंट फॉर लॉन्ग डिस्टेंस communication, why Gmail is important to make a process of sending email safe, secure, easy and time efficient. Email जो होता है वो long distance के लिए होता है, लेकिन Gmail जो होता है वो long distance को use करते हुए email को safe, secure और easy वे से समय पे पहुंचा देता है. What is a Gmail business? अब in the online world, you define your brand's celebrity through small but key elements, just like a good user experience, which good website design and loading speed, your professional Gmail account allow the person you are engaging with a trust you. अब आप जब business account बनाना चाहते हैं तो आपके पास domain name होता है, तो professional Gmail account आपकी website के नाम से बन जाता है, तो लोग आपके ऊपर trust करते हैं. A professional Gmail account is essentially adding your name at the domain name, for example XYZ name at the rate your company name with Gmail for business. अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपका domain name add करना पड़ता है अपने Gmail में और अपना नाम देके at the rate company का domain name देकर आप user name को professional Gmail account बना सकते हैं. You can also go beyond this, assign group mailing list for different department like sales and Google workspace and different. तो sales department के लिए अगर आप बना रहे हैं तो sales देकर अपना company का नाम दे दीजिए. Google workspace use करना है तो alias use करके G Suite. Email alias is additional email address for email account with which user can send and receive an email or send forward. आप डिफरेंट अलायस भी यूज कर सकते हैं. अलायस मीन्स है कि छोटा नाम, जैसे ए बी सी कोई भी करेक्टर लेके, सिंगल करेक्टर लेके आप उस पर्टिकुलर डोमेन का नाम यूज करके आप डिफरेंट ग्रुप बना करके उस पर अपना काम कर सकते हैं. दिस इज द की फॉर सेल्स एंड सपोर्ट टीम टू वॉन्ट टू मेमोरेबल पब्लिक ईमेल एड्रेस, जिससे कि लोगों को पब्लिक आपके एड्रेस को याद करने में आसानी होती है. What is the difference between business email versus personal email account? A business email and personal email can be distinguished on basis of their name itself. A personal Gmail account can be created by one personal detail and phone number, while a business email account uses your own business domain name and can be created when you have a domain. तो पर्सनल और बिजनेस अकाउंट में यही फर्क होता है कि पर्सनल अकाउंट जो होता है वो आपके नाम और फोन नंबर पे बनता है, जबकि बिजनेस अकाउंट आपके डोमेन नेम पर और आपका आपके नाम पर बनता है. बिजनेस ईमेल एंड डोमेन नेम यूजली इंक्लूड योर ब्रांड नेम एंड इन अ पार्ट ऑफ ब्रांडिंग यू डू ऑनलाइन एसेंशियली. A business email account with a domain registration make it easier for customer and other business to trust their email address and legitimate business email account. जब आपका domain name और आपका brand name उसमें included होता है तो लोग आपको ज़्यादा trust करते हैं और आपके account पे जाना चाहते हैं काम करने के लिए. How to get a business email address? अब बिजनेस ईमेल एड्रेस मिलता कैसे है? द प्रोसेस ऑफ मेकिंग बिजनेस ईमेल एड्रेस इज कम्प्लीटेड इन 4 स्टेप, जिसके लिए आपको 4 स्टेप चाहिए होता है. पहला है विजिट गूगल वर्क स्पेस, फॉर्मली नोन एज अ जी सूट, एंड क्लिक इट इन गेट स्टार्टेड. जी सूट के नाम से आपका गूगल वर्क स्पेस होता है, जिस पर क्लिक करने से आप
बिजनेस के अकाउंट को बना सकते हैं। टू सेटअप अ जीमेल फॉर बिजनेस यू नीड टू गेट अ गूगल वर्क स्पेस अकाउंट। द इंडस्ट्री लीडिंग प्रोफेशनल ईमेल हॉस्टिंग सर्विस बाई गूगल ऑफर अ क्विक एंड ईजी प्रोसेस टू ओपन अ न्यू अकाउंट। गूगल इसके लिए आपको प्रोफेशनल ईमेल हॉस्टिंग सर्विस देता है, जिसमें आपको निम्न प्रोसेस करना पड़ेगा। सबसे पहले यू विल नाउ एंटर योर बिजनेस नेम। जो भी आपका बिजनेस नेम है, डोमेन नेम है, उसको एंटर कीजिए। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज इन योर ऑर्गेनाइजेशन, कितने एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं देना पड़ेगा। एंड कंट्री ऑफ योर ऑर्गेनाइजेशन, किस कंट्री को आप बिलोंग करते हैं। ऑन फॉलोइंग स्क्रीन यू विल बी आस्क्ड एंटर योर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, और उसके बाद आपको अपना कॉन्टैक्ट देना पड़ेगा। कनेक्ट योर डोमेन और बाई अ न्यू डोमेन। अगर आपके पास डोमेन है तो उसको कनेक्ट करिए, अदरवाइज आपको न्यू डोमेन खरीदना पड़ेगा। वंस यू हैव एंटर्ड योर प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन एंड कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, नेक्स्ट स्टेप इज टू एंश्योर दैट यू हैव अ डोमेन नेम। इफ यू हैव अ डोमेन नेम यू कैन सेलेक्ट येस आई हैव वन कैन यूज एंड इफ नॉट यू कैन गो अहेड। अगर आपके पास डोमेन नेम है तो आप उसको कनेक्ट करिए, और नहीं है तो एक नया आप परचेज कर लीजिए। कहाँ से? गूगल से। गूगल आपको प्रोवाइड कर देगा डोमेन नेम स्पेस आपके अकाउंट के लिए। नेक्स्ट स्टेप टू क्रिएट न्यू बिजनेस ईमेल इज टू क्रिएट योर यूजर नेम। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको यूजर नेम बनाना पड़ेगा नेक्स्ट स्टेप में। यूजर नेम आपके डिफरेंट फॉर्मेट में हो सकता है, जैसे मान लीजिए ra@companyname.com दिया आपने, r.a@companyname है। कंपनी नेम मीन्स डोमेन नेम हो गया। r/ra कोई भी आप फॉर्मेट यूज कर सकते हैं जो अवेलेबल है, और उससे आप अपने बिजनेस का नाम एड डोमेन नेम ऐड करके अपने नाम से कंपनी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर्म मीन्स कंपनी हो गया। बिजनेस शुड मेंटेन अ सेम ईमेल एड्रेस फॉर्मेट थ्रू आउट देयर ऑर्गेनाइजेशन इन ऑर्डर टू कीप इट कंसिस्टेंट एंड ईजी टू ऑर्गेनाइज। अब इसी नाम से वो आपका ईमेल एड्रेस बना देगा, जिससे आपको काम करने में ईजी पड़ेगा, और gmail.com की जगह आपके कंपनी का नाम .com आ जाएगा। कन्फर्म दैट यू आर नॉट अ रोबोट एंड क्लिक अग्री एंड कंटिन्यू। उसके बाद आपको देना पड़ेगा कि आप रोबोट नहीं हो और अग्री करते हो और कंटिन्यू करना चाह रहे हो। इनपुट पेमेंट टू कंप्लीट चेकआउट, अब फोर्थ स्टेप आएगा जिसमें आपसे वो पेमेंट मांगेगा। नाउ यू बी डायरेक्टेड टू रिव्यू द पेमेंट प्लान, और वहाँ पे जाकर आप देख लीजिए कि पेमेंट्स के क्या क्या प्लान है। देयर आर वेरियस प्लान ऑन गूगल वर्ड स्पेस, जहाँ पे डिफरेंट प्लान है। द प्लेटफॉर्म विल ऑटोमेटिकली असाइन यू द बिजनेस स्टैंडर्ड प्लान। सबसे पहला उसमें आता है बिजनेस स्टैंडर्ड प्लान। यू कैन नॉट चेंज इट येट, बट यू कैन लेटर डाउनग्रेड आफ्टर कंप्लीटिंग द न्यू अकाउंट सेटअप। यू कैन अवेल द 14 डेज ट्रायल एंड यू विल नॉट बी बिल्ड येट। क्लिक नेक्स्ट एंड देन इनपुट पेमेंट इंफॉर्मेशन। बिजनेस स्टैंडर्ड प्लान जो आता है वो ट्रायल बेसिस पे 14 दिन के लिए आपको मिलता है, उसको आप यूज कर सकते हैं, और आपको तब तक बिल नहीं करना पड़ता जब तक ये ट्रायल वर्जन चलता है। हाँ, आपको पेमेंट इंफॉर्मेशन उसमें भरनी पड़ती है। टू अंडरस्टैंड मोर अबाउट प्राइसिंग ऑफ गूगल अकाउंट यू हैव टू फाइंड आउट इज द जीमेल बिजनेस अकाउंट फ्री। इफ यू आर वॉन्डरिंग हाउ टू गेट अ बिजनेस ईमेल एड्रेस फॉर फ्री, वेल द आंसर इज द गूगल वर्क स्पेस प्लान स्टार्टेड विद मिनिमम रेट ऑफ $6 पर यूजर पर मंथ फॉर बिजनेस स्टार्टर। अगर आपको यह आश्चर्य हो रहा हो कि बिजनेस अकाउंट फ्री में वो देता है, तो उसमें उसकी मिनिमम कॉस्ट जो है वो $6 पर यूजर पर मंथ है बिजनेस स्टार्टर के लिए। जीमेल फॉर बिजनेस इज पावरफुल एंड पेड सर्विस फॉर प्रोफेशनल यूज, ऑफर इट्स एक्सटेंसिव लिस्ट ऑफ एक्सटेंशन एड्स वन एंड टूल्स। उसमें डिफरेंट उसकी लिस्ट है पेड सर्विस की जो आपको मिल जाएगी वहाँ पे, जिसमें से मैनी ऑफ विच आर अवेलेबल एट नो कॉस्ट इंक्लूडिंग हब स्पॉट सेल्स, जिसमें से बहुत से हैं वो है हब स्पॉट सेल्स, ग्रामरली, जूम फॉर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वाइज स्टैम्प, बुक की पाई, अटैच एंड बूमरंग। ये सारे जो हैं ये फ्री अकाउंट्स यूज करते हैं। बिजनेस स्टार्टर,
अब आपके डिफरेंट प्लान्स जो हैं वो कौन कौन से हैं। दिस इज द चीपेस्ट गूगल फॉर बिजनेस प्लान विच इज अवेल बाई वास्ट मेजॉरिटी ऑफ स्मॉल टू मीडियम साइज बिजनेस। इट इज अ परफेक्ट प्लान फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर प्रोफेशनल ईमेल एंड द कम्प्लीट सूट ऑफ गूगल प्रोडक्टिविटी एंड कोलाबोरेशन सूट फॉर जस्ट रुपीज जस्ट $6 पर यूजर पर मंथ। अब जो गूगल की प्रोडक्टिविटी और कोलाबोरेशन को सूट्स को यूज़ करना चाहते हैं वो सबसे स्मॉल प्लान जो है वो बिजनेस स्टार्टर है जो स्मॉल टू मीडियम साइज बिजनेस के लिए है और जिसमें $6 पर यूजर पर मंथ चार्ज किया जाता है। नेक्स्ट है बिजनेस स्टैंडर्ड। दिस इज अ डिफॉल्ट जीमेल फॉर बिजनेस प्लान दैट आउटग्रो द बिजनेस स्टार्टर प्लान। इट इज अ अपग्रेड फॉर एडिशनल स्टोरेज फॉर $12 पर यूजर पर मंथ। अब इसमें क्या होता है, डिफॉल्ट जीमेल बिजनेस प्लान है जिसमें आपको ज़्यादा स्पेस दी जाती है और वो चार्ज करता है $12 पर यूजर पर मंथ। फिर आता है बिजनेस प्लस। अब बिजनेस प्लस प्लान केटर टू बिजनेस दैट हैव आउटग्रोन द बिजनेस स्टैंडर्ड प्लान और नीड द एबिलिटी टू होस्ट अ वीडियो कॉन्फ्रेंस विद 150 to 250 पार्टिसिपेंट। अब ये बिजनेस प्लस जो आता है इसमें आप 150 से 250 पार्टिसिपेंट के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, तो थोड़े से बड़े बिजनेस के लिए हो गया। फिर एंटरप्राइज आया। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट प्लान विच केटर अ लार्ज कंपनीज दैट नीड 300 और मोर अकाउंट। ऐसी कंपनी जिनको 300 से ज़्यादा अकाउंट्स की ज़रूरत होती है वो एंटरप्राइज प्लान को यूज़ करती है। बॉटम लाइन, एज अ बिजनेस ग्रोज जीमेल फॉर बिजनेस बिकम एसेंशियल फॉर बिजनेस एज अ लीडिंग ईमेल होस्टिंग प्लेटफॉर्म फॉर बिजनेस टू ऑल साइज एंड फॉर गुड रीजन। दिस प्रोफेशनल ईमेल ऑफर टन्स ऑफ स्टोरेज अलॉन्ग विद इंट्यूटिव कंप्लीट एसेस टू गूगल्स प्रोडक्टिविटी एंड कोलाबोरेशन सूट। अब बिजनेस एसेंशियल के लिए, एसेंशियल बिजनेस के लिए आपको गूगल की जीमेल का बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लेना चाहिए जो आपके लिए बहुत यूजफुल इसलिए है क्योंकि वो बहुत टन्स ऑफ स्टोरेज स्पेस देता है और गूगल की प्रोडक्टिविटी और कोलैबोरेशन सूट को असेस करने की फैसिलिटी देता है जो आपके बिजनेस के लिए आगे के लिए beneficial. So this is all today, viewers. If you like it, please share and subscribe. Thank you and follow my all social media link and subscribe my channel Ratan Agarwal and please press bell to get more videos, such type of videos in future, and join my Telegram channel Tech Ratan. Thank you, viewers. If you like it, please share and subscribe.